শহরে যানজট মুক্ত করার লক্ষ্যমাত্রা নিয়ে প্রায় প্রতিনিয়ত একের পর এক অভিযান চালিয়ে যাওয়া হচ্ছে ট্রাফিক দপ্তরের পক্ষ থেকে একইভাবে শহর আগরতলার মহারাজগঞ্জ বাজারে বিশেষ ট্রাফিক পুলিশ সুপার ট্রাফিক সুদম্বিকা আর জানান যেখানে যানজট দেখা যাচ্ছে সেখানে যানজট মুক্ত করার লক্ষ্যমাত্রা নিয়ে তাদের এই বিশেষ উদ্যোগ এবং যদি কোন ধরনের অবৈধ কার্যকলাপ দেখা যায় তবে তাদের বিরুদ্ধে আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা গ্রহণ করা হচ্ছে এবং মহারাজগঞ্জ বাজারে আসা গাড়ি মালিকদেরকে বিভিন্ন বিষয়ে সতর্কতা করা হচ্ছে যদি সে সতর্কতা অবলম্বন করে না চলেন তাহলে আগামী দিন তাদের বিরুদ্ধে আইনি পদক্ষেপ গ্রহণ করা সহ আগামী দিনও এরকম অভিযান জারি রাখার উদ্যোগ গ্রহণ করা হবে जो भी रोड को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है कंजेशन कर रहा है जाम कर रहा है उसको हम लोग सॉल्व करने के लिए कोशिश कर रहे हैं थैंक यू फिर भी अगर ना नहीं हुआ तो फाइन कुछ होगा हाँ हम लोग अगर ये लोग बात मानते नहीं है तो हम लोग को लीगल एक्शन लेना पड़ेगा मैडम आप आए, आज आए हैं आज ठीक हो जाएगा लेकिन दो दिन बाद ऐसे हम लोग एनफोर्समेंट करते रहेंगे हम लोग आते रहेंगे तो, कंटिन्यूअसली तो ये रिजॉल्व लेंगे और हम लोग सोच रहे हैं कि इनसे पहले एक बार बात कर ले एसोसिएशन वालों से और ये व्हीकल ओनर से फिर अगर वो नहीं मानते हैं तो फिर हम लोग को कुछ स्टेप्स देते मैडम यहाँ पे जो ट्रैफिक कांस्टेबल रहता है उसको देखा गया नहीं हम अभी हमारा स्टाफ बढ़ा देंगे इधर और उनको हम लोग ब्रीफ करेंगे कि वो लोगों को क्या करना है और कैसे रोड में कंजेशन कम करना है और साइड में हटा के गाड़ियों को लोडिंग और अनलोडिंग होना चाहिए और उनका एक स्टिपुलेटेड टाइम है लाइक हैवी व्हीकल्स रात के आठ बजे के बाद अनलोडिंग करेगा ये फॉलो होगा